तो अब आपको वुडन पेंसिल पसंद हो या मैकेनिकल, ये पेंसिल आपको दोनों का फील देने वाली है। एंड इसको अनबॉक्स करने पे भी आपको लगेगा नॉर्मल पेंसिल ही है, बट इनके लुक से धोखा मत खाइएगा, क्योंकि जैसे ही आप इसके टॉप पार्ट को प्रेस करेंगे तो आपको नीचे लेड निकलती हुई दिखेगी एक मैकेनिकल पेंसिल की तरह। एंड इसकी बेस्ट बात है कि यहाँ पे आपको 2mm लेड साइज मिलता है, जो बिल्कुल वुडन पेंसिल का फील देता है। साथ में यहाँ पैक में आपको एक इरेजर और एक प्रो शार्पनर मिलता है, जिसकी मदद से आप इसकी लेड को कंटिन्यूअसली शार्प रख सकते हैं। और बेस्ट बात ये कि नॉर्मल वुडन पेंसिल की तरह शार्प करते हुए आपकी पेंसिल छोटी नहीं होती जाती, जिससे आपको